नमस्ते दोस्तों, आज मैं जा रहा हूँ एक पवित्र स्थल कैंची धाम नीम करौली बाबा के दर्शन के लिए। भक्ति भरा सफर है ये। 10 सितंबर 1973 को बाबा जी ने महासमाधि ली और 1974 में बाबा जी के मंदिर का निर्माण कार्य शुरू किया गया। कैंची आश्रम में हनुमान जी और दूसरी मूर्तियों की प्राण प्रतिष्ठा अलग अलग साल में 15 जून को की गई थी। तभी से ये मेला भव्य होता गया। कहा जाता है बाबा नीम करौली जी, उनकी कृपा से लाखों लोगों का जीवन बदला। दर्शन के बाद मन को अजीब सी शांति मिली है। ये प्रसाद तो जैसे आशीर्वाद है।